वेलकम टू आसान है यूट्यूब चैनल। यहाँ पर हम बेसिक इंग्लिश सीख रहे हैं। आज की ये शायद लास्ट वीडियो होगी, तो इसे पूरा देख लीजिए। MARCH, मार्च। जैसे AR हो तो अर की आवाज़ निकलती है, AIR हो तो एयर की आवाज़ निकलती है, UR हो तो अर की आवाज़ निकलती है, और OR हो तो ओर की आवाज़ निकलती है। अब कैसे, ये इन्हें पढ़ के देखिए, ज़रूरी नहीं है कि यही चीज़ हो। अब जैसे यहाँ पे MARCH, मार्च। मार्च का मतलब होता है जुलूस। GARDEN, गार्डन। गार्डन, गार्डन का मतलब बाग या बगीचा। START, स्टार्ट। स्टार्ट का मतलब प्रारंभ करना या शुरू करना। PARTY, पार्टी। पार्टी का मतलब पक्ष, किसी पार्टी के पक्ष में है या विपक्ष में है पार्टी करना। JAR, जार। जार का मतलब घड़ा या मिट्टी। पार्टी का मतलब दूसरी पार्टी भी होती है। PARK, पार्क। पार्क का मतलब बाग। पार्क भी बोलते हैं, पार्क भी बोलते हैं और पार्क भी बोलते हैं, लेकिन है ये पार्क। पार्क का मतलब बाग। STAR, स्टार। स्टार का मतलब तारा। CAR, कार। कार का मतलब गाड़ी होती है, उसे हम कार पढ़ते हैं। कार पता ही है आपको क्या कहते हैं। अब AIR से होता है एयर। STAIR, स्टेयर, और एस लग गया तो स्टेयर्स। स्टेयर्स का मतलब सीढ़ियाँ। HAIR, हेयर। हेयर का मतलब बाल। PAIR, पेयर। पेयर का मतलब जोड़ा। जूते होते हैं, चप्पल होती है, हमेशा जोड़े में होते हैं। CHAIR, चेयर। चेयर का मतलब कुर्सी। FAIR, फेयर। फेयर का मतलब गोरा या निष्पक्ष, किसी एक चीज़ के पक्ष में हो। फेयर है, ये चीज़ फेयर है, सही है, उचित है। अनफेयर, अनफेयर का मतलब अनुचित है, ये चीज़ उचित नहीं है, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। रिपेयर, रिपेयर। रिपेयर का मतलब मरम्मत करना। लर्क, लर्क का मतलब दुबकना। BURN, बर्न। बर्न का मतलब जलना। BURST, बर्स्ट। बर्स्ट का मतलब विस्फोट होना या फटना। NURSE, नर्स। नर्स का मतलब लेडी हेल्पर। PURSE, पर्स। पर्स का मतलब बटुआ। CHURCH, चर्च। चर्च का मतलब चर्च, पता ही है आपको, क्रिश्चियनों का मंदिर। CHURTAIN, कर्टेन। कर्टेन का मतलब पर्दे। अब OR से और की आवाज़ निकलती है, कैसे? FORTY, 40। 40 का मतलब 40। अब इसकी स्पेलिंग कुछ लोग लिखते हैं FOURTY, वो गलत है। FORTY, 40 होता है। SWORD, स्वॉर्ड। स्वॉर्ड का मतलब तलवार। FORK, फॉर्क। फॉर्क का मतलब कांटा, और फ्रॉक भी लिखते हैं, तो फ्रॉक अलग होता है, फॉर्क अलग होता है, कांटा। TORCH, टॉर्च। टॉर्च का मतलब मशाल। HORSE, हॉर्स। हॉर्स का मतलब घोड़ा। FORCE, फॉर्स। फॉर्स का मतलब बल। FOR, फोर। फोर मतलब के लिए। ये पंक्चुएशन में मैंने आपको कराया। पंक्चुएशन की दो बेसिक वर्ड्स के मैंने सारे बताए हैं पंक्चुएशन में। इज, ऑन क्या होता है, एट क्या होता है, इनटू क्या होता है, टू क्या होता है, क्या इसे हिंदी में कहते हैं वो भी बताया मैंने आपको सारा पहले। BORN, बॉन्ड। बॉन्ड का मतलब जन्म लेना। जन्म लेना है, पैदा होना। LORD, लॉर्ड। लॉर्ड का मतलब स्वामी, देव या भगवान, आप कुछ भी कह लीजिए। इस तरह के सभी वीडियोस में UKG क्लास तक के सभी अपलोड कर चुका हूँ। यदि आप इंग्लिश पढ़ाना चाहते हैं तो पहली दूसरी तक तो आप इन वीडियोस के थ्रू सभी वीडियोस को देख के पढ़ा ही सकते हैं, और आगे अगली क्लासों को भी पढ़ा सकते हैं। अब इसी के साथ यहाँ पर ये लास्ट वीडियो है उनके लिए जिसके लिए मैंने ऐसे ऐसे वर्ड्स दिए थे। अब मैं डिफ़िकल्ट वर्ड की सीरीज़ और वर्ड मीनिंग की सीरीज़ दूंगा बस, और ऐसे वर्ड मीनिंग अब नहीं दूंगा क्योंकि ये लास्ट वीडियो थी इसकी। अब यहाँ पर अब मैं आपको बता दूँ शुरू से कैसे कैसे आप इन्हें सीख सकते हैं। यदि आपको अब पढ़ना लिखना नहीं आता तो ये आपकी गलती है। ये सारी वीडियोज़ मैं अपलोड कर चुका हूँ जिससे आप पढ़ना लिखना सीख सकते हैं। इंग्लिश को हिंदी में भी उसे लिख सकते हैं अगर आपको नहीं आता, जैसे हिंदी से इंग्लिश में आपको कन्वर्ट करना है वो भी मैंने बता रखा है। तो उसके लिए आपको मेरे प्लेलिस्ट पे जाना पड़ेगा, या कमेंट करें इसके वीडियो के, इसी में मैं आपको बता दूंगा। जैसे साउंड ऑफ ए, अब अगर आपको सर्च करना है तो सर्च करके भी देख सकते हैं। साउंड ऑफ ए, साउंड ऑफ ई, साउंड ऑफ आई, साउंड ऑफ ओ, साउंड ऑफ यू, या आसान है प्लेलिस्ट। आसान है प्लेलिस्ट में आप जाके पार्ट 1 से पार्ट 6 तक मैंने सारे पार्ट अपलोड कर रखे हैं, उन सारे पार्ट को आप देख सकते हैं, या मैं कमेंट करेंगे तो मैं भी आपको दे दूंगा। बेसिक ग्रामर आप सर्च करें, बेसिक ग्रामर बाय आसान है, तो वो भी आपको मिल जाएगा। स्पीकिंग शॉर्ट बाय आसान है, तो स्पीकिंग शॉर्ट्स के भी 6 वीडियो बनाए हैं, वो भी आपको मिल जाएंगे। बेसिक वर्ड्स बाय आसान, आसान है। डिफ़िकल्ट वर्ड्स बाय आसान है, तो जो ट्रांसलेशन इज MR बाजवर बाय आसान है, तो जो भी चीज़ आपको चाहिए वो लिख कर आगे बाय आसान है करके देख लीजिए। अगर वो चीज़ आ जाती है तो मेरी वीडियोस आपको मिल जाएगी। तो इसी तरह की वीडियोस देखते रहें, और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है
वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, मेरी कोशिश अच्छी लग रही है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि क्या ये वीडियो आपके लिए लाभदायक थी। और इन वीडियोस बनाई जा रही हैं ये सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए और प्राइमरी स्कूल को बेहतर बनाने के लिए, ताकि बच्चे देखें, सीखें, पेरेंट्स भी देखें और वो बच्चों को भी सिखाएं। तो इसी तरह देखें आगे, और मैं कुछ ज़्यादा नहीं बोलूँगा। धन्यवाद।